मुझे गाय का बच्चा देखना है। गाय का बच्चा है, गाय का बच्चा। I want to see guys cat. God baby. Welcome to Crash's world. No guns. No guns. ये ना 8 बंदे थे बस। पुलिस। वीडियो बनवा जरा भैया, बच्चों को लेकर जा साथ। जाओ रेहान पकड़ो। आ जाओ भाई, इधर से पकड़ ले, आप उधर से पकड़ो। जाओ लेके जाओ, आगे चलाओ। नहीं कुछ भी नहीं कहता, आराम से। ये देखो भाई चला रहे हैं। आ जाओ, आप भी चलाओ। आप भी चलाओ। आपको चलाना? मैं जाओ लेकर जाओ, उधर चलाओ, दोबारा चलाओ। इतने क्यूट है ना। हम लोग बच्चे आ रहे हैं और आप मुझे ऐसे बड़ी गाय में पसंद आती है। यहाँ पे छोटी गाय ज़्यादा पसंद है। बड़ी बहुत कम है। बलाज को कौन सी पसंद है? बलाज वो वाली खाओ, छोटी वाली खाओ पसंद है बलाज को। और रेहान को भी छोटी पसंद है। और ज़ियान को तो बड़ी पसंद थी। मुझे बड़ी इसलिए पसंद है क्योंकि वो अच्छी होती है। बहुत छोटी वाली है, वो ले ले। नहीं, सारी बड़ी वाली तो इतनी सारी है, इसलिए छोटी वाली। फिर एक बड़ी वाली ले लेंगे। एक नहीं, 2 बड़ी वाली ले। छोटी वाली तो है। इस पे तो अभी कुछ आया ही नहीं है। ये देखो कितनी बड़ी सी है, ब्लैक वाली। कितनी ऊंची है ये। नहीं, यहाँ की सारी आपकी वजह से छोटी हाइट वाली बड़ी देखी तूने यहाँ पे? कम आती हैं। हाँ, ऊँची दाना लग रहा है, इतना ऊंचा। मामा यार, बाबा उसके आगे बाकी ले ले। 1 मिनट बाबा उठ ले, भाग, गाय खुड़ी हुई है। नहीं, बंधी हुई है, बच्चा आए हुए है। थोड़ी रखी होंगी। गाय फसला खाती है। चलो भाई, चले अब। हाँ, उठ ले ना। घर नहीं, हाथ तब लगाए दूसरी गाय तो। पीछो देखो, जाओ अब लगा लो हाथ। नहीं मारेगा। जाओ लगाओ। नहीं मारेगा बेटा। आप बनाओ। हाथ लगाओ, हाथ लगाओ रेहान, ध्यान टच करो। नहीं, कुछ नहीं करेगी।
छोटू नोज कवर करो अपनी। बंधा हुआ है बेटा वो। नहीं कुछ नहीं करेगी, जाओ। देखो जियान ने भी तो लगाया, आप भी लगाओ। नहीं करेगी। छोटू पीछे वाली तो देख लो। नहीं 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 नहीं, आप क्या देखें? पता कर रहा है शरीफे को मारती है। कैसे पता करोगे? गुलाज कौन सी? ये वाली। बाबा वहाँ पे देखिए, पीछे उधर उधर बाबा। जाओ जाओ, देख के जरा पीछे। पीछे भी देख के। ये तो मुझे नहीं पता बेटा। नहीं मारेगी, जाओ हाथ लगाओ। नहीं आप लगाओ। नहीं मम्मा नहीं लगा रही। मारना नहीं, प्यार से लगाओ। इधर आ जाओ। गाय बच्ची है, गाय। हमें गाय खरीदी है, बच्ची। क्या कर रही है? अरे कैसे खेल रहे इसके साथ? अरे गाय का ड्रामा सीरियल। बलाज को अच्छा लगा? बहुत ज्यादा मजा आया। ज़ियान को बहुत ज्यादा मजा आया। गाड़ी में क्वे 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 कैसी लग रही रानी? अच्छी अच्छी आंखें देखिए, लाल है। इसके देखो आई लैशेस वो हैं बिल्कुल वाइट। हाँ मगर यहाँ पे थोड़ा सा वाइट वाइट बस इनफ लगा लिए आज। अब हम लोग मंदिर आए हैं। आपको इसकी भी लैशेस वो हैं रेहान वाइट। यहाँ पे सबकी नहीं है, इसकी हैं और उसकी हैं। लगा जो बड़े वाले को लगाओगे। नहीं लगा लिया भाई। उठा थोड़ी देर
छोटी। बड़े की बात नहीं है, अच्छा ताकतवर जानवर कौन है वो देखते हैं। ये ताकतवर है? 4 4 दो है, 4 है, 2 है ना। राज क्या? ओहो, अब तो डर भी नहीं लग रहा है। आज ही तो लगा रहा है जब। अरे बलाज लगाओ। ये मजा आया बाजू। वो नहीं, सबसे अच्छा ही है। सबसे प्यारा वैसे ये है। सबसे अच्छा ही है। आ जाओ, चलो की बारी आ गई। हाथ लगाने जाना है, गाय को हाथ लगाने जाना है, उसको सुनने हैं आप। हाँ तो वो ला रहे हैं ना, अभी गाय लेकर आ रहे हैं ना। ये क्या हो रहा है? गाय कितना मार रहा हूँ मैं? गाय बन गए क्या तुम? हाँ, ब्लैक वाले को हाथ लगाओगे? हाँ ना, मैं थोड़ी चलाऊंगी। चलो मोड़ो, ये लो मोड़ो। मोड़ लो। उसके लगे नहीं। रेहान आराम से, रेहान स्पीड में नहीं, स्लोली, आराम से है। क्या हुआ है? शहजादे थे, एक आप ले गए, दूसरे की लत पड़ी है। कौन से 2 शहजादे थे? वो 4 दांत है ना, वो दूसरा वाला, ये दूसरी रहती है। अब मैं पकड़ूं। हेलो काओ, मैं फर्स्ट टाइम पकड़ी हूँ काओ की रस्सी। ये देखो बाबा, और देखो बाबा, ये देखो रेहान, ये देखो। आओ ऐसे करो। रेहान को कुर्बानी अल्लाह के लिए होती है। अंकल इसका हाथ लगाइएगा, इसकी रस्सी पकड़ाए महाराज को। ये वाली पकड़ लो। जाओ मम्मा के साथ चलो। ओहो मम्मा इन बलाज, आई रस्सी छोड़ दी। आ जाओ। चलो आ जाओ बलाज एंड मम्मा। मम्मा को आ रहा है, मम्मा तो साइड पकड़ गई। भाग जाए तो मैं हाथ भी लगा दूँ।
मारो, मारना नहीं है, फैलाना है। ये अच्छा लग रहा है, चलो ये भी अच्छा लग रहा है, मासूम है ये। आ जाओ, नीचे देख के आना लेकिन। नहीं होता। आप आगे बढ़ोगे तो बढ़ेगी ना। पहले आप उसको डायरेक्शन देना जरूरी है ना, एक डायरेक्शन दोगे उसको तो जाएगा ना वो आगे। चलो आप आगे वापस वहाँ फंस गए थे तुम, वहाँ भी नजर तो आए थे तुम मुझे वहाँ पे। अरे इसको हाथ तो लगाओ। हाँ बिस्मिल्लाह करो और क्या। कहाँ बंधेगी और कहाँ बंधेगी? इधर इस वाले पे, कोने वाले पे। नहीं नहीं, इधर से अशरफ भाई, इस वाले पे। इसको जरा नहलाओ, आज शैम्पू वैम्पू करो इसका। पानी मांग रही है, पानी दो उसको। ऐसे गुस्सा नहीं करते। Thank you for watching and Eid Mubarak everyone.